जय श्री राम मित्रों। डिक्टेशन स्टार्ट। विशेष इजाज़त से की गई यह अपील जमैका स्थित अपील न्यायालय के 6/1/1944 के निर्णय के विरुद्ध है। विराम। उन्होंने अपीलार्थी की अपील खारिज कर दी है। विराम। उसे लैम्पटन वुलकॉक की 2 सितंबर 1943 को हत्या के लिए 26/11/1943 को जमैका में वेस्टमोरेलैंड पेरिस के लिए नॉर्दर्न सर्किट साउडेसा-भार के न्यायालय के न्यायमूर्ति वाट्स और जूरी ने दोषी ठहराया। विराम। पैरा चेंज। अपीलार्थी को न्यायमूर्ति वाट्स के समक्ष वेस्ट मोरलैंड पेरिस में 2/9/1943 को लैम्पटन वुलकॉक की हत्या करने के लिए आरोपित किया गया। विराम। उसने दोषी न होने का अभियोग किया। विराम। मामले के विचारण के लिए 12 व्यक्तियों की जूरी को शपथ दिलाई गई। विराम। विचारण 22 नवंबर से 26 नवंबर 1943 तक हुआ। विराम। अंतिम दिन अपीलार्थी को दोषी पाकर दोष सिद्ध किया गया और मृत्युदंड दिया गया। विराम। उसने जमैका स्थित अपील न्यायालय में अपील की। विराम। वह अपील 6/1/1944 को न्यायालय अभियुक्त को स्प्रिंगडेल से शेफील्ड जाने वाले रास्ते पर कन्फ्यूजन के निकट देखा। विराम। वह हाथ में एक छुरा लिए दौड़ रहा था। विराम। बाद में उसी दिन अर्थात हत्या वाले दिन सायंकाल विलियम्स उस स्थान पर गया जहां उसे और अभियुक्त को सायंकाल 7 बजे मिलना था। और तब उसने अभियुक्त को कब्रिस्तान में एक वृक्ष के
पीछे देखा विराम। अभियुक्त ने उससे बताया कि वह नारियल लाया है विराम। वे 26 छिले हुए नारियल थे विराम। विलियम्स नारियल की टोकरी में रखकर शेफील्ड ले गया और वे उसने श्रीमती एलिस कैंपबेल को 3 शिलिंग में बेच दिए विराम। पैसों के साथ वापस आकर उसने वह राशि अभियुक्त को दी विराम। अभियुक्त ने उसे 6 पेंस दिए और कहा, मैं बड़ी कठिनाई में फंस गया हूँ क्योंकि मैंने किसी को मार डाला है विराम। साक्षी ने पूछा, तुमने किसे मार डाला? प्रश्नवाचक। अभियुक्त ने कहा, तो तुमने सुना नहीं? प्रश्नवाचक। तब साक्षी ने कहा, अरे लेमी को, जिससे तात्पर्य मृतक से था, जिसकी मृत्यु की खबर उसी सायंकाल वह सुन चुका था विराम। साक्षी ने आगे कहा कि अपीलार्थी ने कहा कि वह विनी से अंतिम बार मिल रहा है और उसने धमकी दी कि यदि उसने सुना कि कोई व्यक्ति उसकी बाबत कुछ कहता या पूछता है तो वह क्या करेगा विराम। पैरा चेंज। कुछ अन्य महत्वपूर्ण साक्षियों के साक्ष्य पर भी ध्यान देना आवश्यक है विराम। 2 सितंबर में शेफील्ड स्क्वायर में ड्यूटी पर तैनात पुलिस सिपाही एमोस स्मिथ ने कहा कि उसने अपराह्न लगभग 3-5 बजे अभियुक्त को खाकी पैंट और खाकी कमीज पहने शेफील्ड स्क्वायर में देखा विराम। अभियुक्त तब स्क्वायर से चला गया विराम, किंतु लगभग आधे घंटे बाद फिर
आया और तब वह सफ़ेद पेंट और छपी कमीज पहने था। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।